वेलकम टू माय चैनल। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे खुश खांसी क्या है, खुश खांसी क्यों होती है और खुश खांसी के ट्रीटमेंट के लिए कौन से सिरप और कौन सी होम प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करनी चाहिए। खुश खांसी क्या है? खुश खांसी जिसे इंग्लिश में ड्राई कफ एंड नॉन प्रोडक्टिव कफ भी कहा जाता है। खांसी की वो सूरत है जिसमें गले में खुश्की महसूस होती है। इसमें कोई बलगम तो पैदा नहीं होता, अलबत्ता इससे आवाज भारी हो सकती है और ये गले की सूजन की वजह बन सकती है। खुश खांसी क्यों होती है? खुश खांसी मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर हो सकती है। अमूमन जुकाम, सर्दी, एलर्जी, वायरस या धुआं या स्मोक या फिर फजाई आलूदगी या मौसमी तब्दीलियात की वजह से हो सकती है। इसके अलावा बैक्टीरियल इन्फेक्शन और वायरल इन्फेक्शन की वजह से भी खुश खांसी हो सकती है। वायरल इन्फेक्शन के जरिए होने वाली खांसी को बरकी खांसी कहते हैं, जिसे इंग्लिश में ब्रोंकियल कफ भी कहा जाता है। ये वायरस इन्फ्लुएंजा के जरिए होती है। बैक्टीरियल इन्फेक्शन के जरिए होने वाली खांसी को काली खांसी यानी कि वोपिंग कफ पर्टोसिस भी कहते हैं, जो कि बैक्टीरिया बॉर्डिटेला पर्टोसिस के जरिए होती है। इसमें सांस लेने में दुश्वारी होती है। ये अमूमन बच्चों में होती है और इसमें अमूमन बलगम वाली खांसी होती है। हमल के दौरान होने वाली खांसी। हमल के दौरान फीमेल में एस्ट्रोजन हार्मोन की मिकदार ज्यादा होती है, जिससे कुव्वत मुदाफअत कम हो जाती है। इसमें जिस्म को एलर्जी और खांसी का खतरा ज्यादा होता है। हमल के दौरान खांसी से बच्चे को तकलीफ तो नहीं होती, अलबत्ता अगर आपको ये खांसी मुसलसल है तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। इसके अलावा अगर आपकी खांसी मुसलसल है तो आप ये टेस्ट भी करवा सकते हैं। सीबीसी ब्लड टेस्ट, स्पुटम टेस्ट, एक्सरे ऑफ चेस्ट, सीटी स्कैन ऑफ चेस्ट, हाई रिएक्टिव प्रोटीन टेस्ट, सीआरपी। इसके अलावा कुछ खांसी से मुख्तलिफ सवालात, जिसमें क्या खुश खांसी कोविड-19 की अलामत है? क्या खुश खांसी कैंसर का बायस बन सकती है? क्या खुश खांसी सीने में दर्द और पट्ठों पर दबाव का बायस बन सकती है? खुश खांसी के इलाज के लिए हम एंटीटोसिव ड्रग्स यानी कफ सप्रेसेंट्स, एंटी एलर्जी ड्रग्स और डिकंजेस्टेंट इस्तेमाल कर सकते हैं। पाकिस्तान में मौजूद सिरप्स जिनमें एक्टिफाइड डीएम सिरप, सेनकॉन, पेक्टस कफ सिरप, एसिफाइल कफ सिरप, हाइड्रिलिन कफ सिरप, एरिनक कफ सिरप, कोरेक्स कफ सिरप, पल्मेनोल, बेबीनोल और ट्राइएमिनिक डीएम सिरप शामिल है। इसके अलावा हम होम प्रोडक्ट से भी कफ को कम कर सकते हैं, जिसमें हनी, नमकीन पानी, अदरक, थोम, मार्शमेलो और पेपरमिंट वगैरह शामिल हैं। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब के बटन को प्रेस करें और मजीद इस तरह की इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब रखें।